वैज्ञानिकों ने डायर वुल्फ वापस ला दिया। डायर वुल्फ एक बड़े वुल्फ की स्पीसीज हुआ करती थी जो 10,000 साल पहले एक्सटिंक्ट हो चुके थे और ये पहली बार उनकी हाउलिंग को रिकॉर्ड किया गया है। इन दो वुल्फ्स को कंप्लीट डायर वुल्फ के जीनोम से तैयार किया गया है। एक कॉमन ग्रे वुल्फ के मदद से उनके जेनेटिक कोड को रीराइट किया गया है। वैज्ञानिकों ने इनका डीएनए 13,000 साल पुराने टीथ और 72,000 साल पुराने स्कल से लिया है। इनका यह भी प्लान है कि वो डोडो बर्ड और टास्मेनियन टाइगर को भी वापस ला सके।